इस बार बिहार में तेरसवीं सरकार बन रही है और वर्तमान सरकार जो नीतीश कुमार को भारी विरोध है और हम लोग फुल बहुमत सरकार बनाने जा रहे हैं तो इसमें तेईसवी मई है बिहार यहाँ बेरोजगारी का जो आलम है तो आपने देखा कि इंडिया सरकार ने जो घोषणा किया था घोषणा उतरा नहीं दो करोड़ नौकरी देंगे काला धन ला देंगे यानी जितने भी घोषणा किए कहीं भी खड़ा नहीं उतरे हमारे तेजस्वी जी जो वादा किए थे मात्र सत्रह महीना में जो पांच लाख नौकरी का मतलब दे, उन्होंने देने का काम किया और उन्होंने घोषणा किया है की कि प्रत्येक घर से राजबंद प्रत्येक घर से एक एक व्यक्ति को मैं नौकरी दूंगा महिलाएं को बहुत सी योजनाएं लाए हैं पच्चीस सौ रुपया जो है मावन योजना का

जो स्थिति बनी हुई है बरसात के दिनों में यहाँ पर नाला नाले रोड पर यहां तक कि पटना जैसे महानगर मतलब ये राजधानी राजधानी में भी जब थोड़ा सा बरसात होती है तो कमर भर पानी चल जाता है यहाँ लगता है कि न डूबने वाला पानी मतलब जो है कि लोग चलाना शुरू करते हैं इतना तबाही हो जाता है और गली कुछ घर तो कहने की लेकिन आने वाला सरकार जब हमारी सरकार बनती है इस सब पर जो ब्रेक लगेगा और बहुत सुंदर

পরিস্থিতি কে জিততে চলেছে আরজেডি নাকি এনডিএ সেটা কিন্তু সময় বলবে কিন্তু কতটা এখানকার আরজেডি যারা কার্যকর্তা তারা কতটা এই তারা জয়ের ব্যাপারে আত্মবিশ্বাসী কেহা বলতে चाहेंगे इस बार भारी सीट से लेकर आप लोग आ पाएंगे बिल्कुल इस बार बिहार में तेजस्वी सरकार बन रही है और वर्तमान सरकार जो नीतीश कुमार भारी विरोध है और हम लोग फुल बहुमत सरकार बनाने जा रहे हैं तो इसमें मई है बिहार आप लोग क्या मुद्दा लेके जा रहे हैं आदमी लोग के पास क्या मुद्दा, मुद्दा है जैसे बेरोजगारी का जो आलम है तो आपने देखा कि इंडिया सरकार ने जो घोषणा किया था घोषणा को नहीं दो करोड़ नौकरी देंगे काला कालाधन ला देंगे जितने भी कहीं भी खार नहीं हमारे तेजस्वी जी जो वादा किए थे मात्र सत्रह महीना में पांच लाख नौकरी का मतलब दे, देने का काम किया और उन्होंने घोषणा किया है की प्रत्येक घर से सरकार बनती प्रत्येक घर से एक एक व्यक्ति को मैं नौकरी दूंगा महिलाएं का बहुत सी योजनाएं है, जो है योजना पेंशन, पेंशन, पेंशन का, का उन्होंने मांग किया है। कराने के लिए पेंशन पचीसौ रुपया और पांच सौ रुपए सिलेंडर युवाओं को जो युवा बेरोजगार है उनको सारे रोजगार और सब घर घर नौकरी की बात कर रहे हैं अब, अब कोई लड़का बाहर कमाने नहीं जाएगा बिहार में बिहार का जो परिस्थिति है जो डेवलपमेंट का बहुत काम बाकी है अभी देख देख रहा है हम लोग नाला का मतलब सड़क का बिजली का पानी का ऐसी संकट है तो इस बारे में आप क्या सोचेंगे सरकार के आने से वक्त सच पूछिए तो बिहार कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ जो स्थिति बनी हुई है बरसात के दिनों में यहाँ पर नाला नाले रोड पर यहाँ कि पटना जैसे महानगर मतलब ये राजधानी राजधानी में भी जब थोड़ा सा बरसात होती है तो कमर भर पानी चल जाता है यहाँ लगता है कि ना डूबने वाला पानी मतलब जो है कि लोग चलाना शुरू करते हैं इतना तबाही हो जाता है और गली तो घर कहने की बात लेकिन आने वाला सरकार जब हमारी सरकार बनती है इस सब पर जो ब्रेक लगेगा और बहुत सुंदर मतलब ग्राफ तैयार है तेजी जी हमारे ग्राफ तैयार कर ली है जाम जाम और बरसात के पानी से नाला नाली सबसे मुक्ति मिलने वाली है। और तो पर। और भी पंडित जी और भी सारे पार्टी है जन सूरज पार्टी है और और जो तेज का पार्टी है जनशक्ति जनता दल ये भी पार्टी है तो ये लोग पार्टी जो वोट लड़ रहा है इलेक्शन चुनाव में लड़ रहा है तो ये लोग कुछ कर पाएंगे मतलब Uh, क्या बोलना चाहिए जन स्वराज पार्टी का इस इलेक्शन के बाद चौदह तारीख के बाद उनका दुकान बंद हो जाएगी वो सिर्फ वोट काटने के लिए आए हैं और पैसा उधार करने के लिए आए हैं उन्होंने बायोडाटा जाम मतलब जमा करने के वजह में हजार रुपया लिए हैं और कह रहे हैं कि मेरे यहाँ बारह हजार मतलब बायोडाटा जमा हुआ है सोच लीजिए कि तीस करोड़ रुपया उन्होंने जमा कर लिया और पैसा उगा करने का मतलब एक साधन बना ली ना वोट रुकाने नहीं जा रहा है कोई सरकार उनको बनने नहीं जा रही ना कोई कोई एमएलए उनका जीतने नहीं जा रहा है बारह तारीख के बाद सुनिएगा जन स्वराज का शटर बंद हो गया आप लोग आप लोग आप पाएंगे बोल रहा है इतना जो हम आप लोग जो बोल रहे बहुत सारे भाजपा लोग बोल रहे हैं लालू का लालू जी का जब टाइम था सरकार था बहुत गुंडागर्दी कर किया जुलुम किया आ, मतलब ऐसी ऐसी चलाया क्या बोलना चाहेंगे इस बारे लालू जी के सरकार में लोग कहते हैं गुंडागर्दी था क्या आज गुंडागर्दी नहीं है आज तो सरेआम लड़कियों को उठाया जा रहा है ऊपर आप देखिए कल मुकामा में मतलब जो है कि हमारे दम मतलब जो है कि आदमी का हत्या हो गया गुंडागर्दी नहीं है अभी तो वोट बंदूक के बल पर जो है कि वोट लेना चाह रहे हैं गुंडागर्दी क्या सुशाधन राज है इस बत्तर राज और कभी हो नहीं सकता है लालू जी कम से कम उस अपने जुबान दीन लोगों में जीने का राह दिखलाइन दलित पिछड़ा अति पिछड़ा सबको जो है बैठने का अधिकार दिन बोलने का अधिकार दीन तो खटिया पर सामी लोग बैठने नहीं देता था चलने नहीं देता था चप्पल नहीं पहने देता था मां बाप उठा लेता था उसे आजादी दिलाई लालू जी को कहते हैं कि तो जंगल राज था उन्होंने जब आवाज आवाज दीन आज उनके जंगल राज ठाकर हमको इससे तो जंगल राज जनता तबाह हो गई है जनता एकदम तबाह हो गई है जनता ऐसे उग गई है और बिहार की जनता मनगुना ली है इसको बदलने जा रहे हैं हम तो, लोग हम लोग देख रहे हैं बहुत सारे जगह में अभी आ, लाइट का बारे में छह मतलब शाम में छह बजे तक बंद हो जाता है अंधा हो जाता है ऐसे शहर में से पटना शहर में भी ऐसी मतलब अंधा है तो इस बारे में आप क्या बोलने जाएंगे कुछ आ, क, अभी क्या कमी है अभी क्या करना जाएंगे करना होगा क्या स्थिति है हम बोल दिए हैं कि हमारी सरकार बनती है तो इन बुंदियों पर ध्यान दिया जा रहा है या स्वच्छ रूप से जो है कि हर आदमी आवाज रहेगा आजाद रहेगा जो जि, जिस तरह से क्राइम चल रहा है क्राइम पर सबसे पहले ब्रेक लगेगा जो कि मां बहन खुल के रोड पर चल सकती है हमारे भाई बंधु भी चल सकते हैं व्यापारी लोग अपना व्यापार कर सकते हैं जो मजदूर लोग मजदूरी कर सकते हैं किसी के ऊपर किसी प्रकार का कोई दोहन शोषण नहीं होगा अभी तो दोहन शोषण हो रहा है अभी तो सरकार में दोहन शोषण हो रहा है लेकिन आने वाला सरकार में इस पर ब्रेक लगाया जा रहा तेजस्वी जी जो बनाई है ग्राफ है इस समय मुद्दा में लाइन है कि अपराध मुक्त हम बिहार बनाने जा रहे हैं अपराध मुक्त বিহার बनाएंगे और इस पर पूरी जनता जो है कि मतलब चाह रही है बने नाम उमेश पंडित स्टार प्रचारक जनता प्रदेश अध्यक्ष আমরা উমেশ পন্ডিত জি কথা বললাম তার কিন্তু বক্তব্য স্পষ্ট যে লালুর জামানায় যে জঙ্গল রাজের কথা বলা হচ্ছে সেটা কিন্তু বিজেপি চালু করছে আচ্ছা বিজেপি প্রচার করছে কিন্তু এখন যে পরিস্থিতি এখন যে নীতিশ সরকার রয়েছে এনডিএ সরকার রয়েছে তার দ্বিগুণ জঙ্গল রাজ কায়েম করছে এই নীতি সরকার বা এই বিহারের মানুষ বদলাবে বিহারের মানুষ তারা কিন্তু পরিষ্কার ভাবে তাকিয়ে রয়েছে এবার কিন্তু নতুন সরকারের মুখ দেখতে পাবে অর্থাৎ ইন্ডিয়া জোটের শরিক দলের প্রার্থী তেজস্বী যাদব যিনি মুখ্যমন্ত্রী পদপ্রার্থী হিসেবে লড়াই করছেন তাকে কিন্তু মানুষ চাইছে আর শুধুমাত্র অপেক্ষা চোদ্দই নভেম্বর ফল প্রকাশ হবে ফল প্রকাশের পরে দুধ কা দুধ পানি কা পানি হয়ে যাবে কে সরকার গড়বে নীতিশ সরকার না তেজস্বী যাদব সেটা সময় বলবে কিন্তু এই মুহূর্তে রাজনৈতিক প্রেক্ষাপটে রাজনৈতিক প্রেক্ষা সমীকরণ বদলে যাচ্ছে অর্থাৎ তেজস্বী যাদবের দিকে বেশি হাওয়া বলে মনে করছেন একাংশ মহল আমরা অলিতে গলিতে অলিন্দে বিভিন্ন মানুষের সঙ্গে কথা বলেছি মানুষ কিন্তু একটাই কথা বলছে এবারে কিন্তু তেজস্বী যাদবের মুখে হাসি ফুটবে বলে আশাবাদী আর জেডির সমস্ত কার্যকর্তা থেকে সমস্ত নেতৃত্ববৃন্দ শুধুমাত্র সময়ের অপেক্ষা দেখতে থাকুন আপনার খবর সমস্ত কত সমস্ত আপডেট পেতে আপনার খবরে চোগ রাখুন ফ্ল্যাট বুকিং চলছে আজই যোগাযোগ করুন গীতা কনস্ট্রাকশন বি দশ বাই দুশো উনপঞ্চাশ নিয়ার সেন্ট্রাল পার্ক কল্যাণী বুকিং চলছে কল্যাণী বি টু বাই দুশো একুশ বি টু বাই তিনশো বারো কাছিয়াড়া ঘটক রোড সতীশ নন্দী রোড লোকের সিনেমা চাঁদমারি রোড লিচুবাগান মন্ডল রোড ডিটিকিবাজার মিলাননগর আগুরিপাড়া রজনীবাবু রোড নিপেন সরকার রোড আর পি স্কুল নৈহাটি ছ নম্বর গেট বিজয়নগর থাটপাড়া রূপশ্রী হল খালি শহর রাজমহল হাউসিং এস্টেট আজই ফোন করে বিস্তারিত জানুন গীতা কনস্ট্রাকশন সিক্স টু এইট নাইন জিরো সিক্স থ্রি ফাইভ ফাইভ সেভেন নাইন এইট থ্রি ওয়ান ফোর সেভেন এইট সেভেন নাইন ফাইভ কি ভাবছেন ফ্যামিলি নিয়ে কোথায় রসনা তৃপ্তি করবেন আর চিন্তা নেই রসনা তৃপ্তির সেরা ঠিকানা হোটেল ইউটু যেখানে রয়েছে ফ্যামিলি রুপটপ রেস্টুরেন্ট সঙ্গে থাকছে মাল্টিকুইজিন রেস্টুরেন্ট পুল পার্টির সুবন্দোবস্ত রয়েছে ইউটিউতে এছাড়াও যে কোনো সামাজিক অনুষ্ঠান যেমন বিবাহ জন্মদিন এবং অন্যান্য অনুষ্ঠান করারও সুবন্দোবস্ত রয়েছে তাই আর দেরি না করে আজই চলে আসুন ইউটিউতে আমাদের ঠিকানা কল্যাণী এক্সপ্রেসওয়ে কাঁচরাপাড়া কাঁপা মোড় সংলগ্ন ইউটিউব হোটেল অ্যান্ড রেস্টুরেন্ট